मजा आएगा ना भिड़ो। अब देख तू, अब देख तू, अब तू गया बेटा, अब तू गया। देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे, देख। क्योंकि मैं बहुत दिनों से तेरा बहुत दिनों से खेल बंद करने के चक्कर में था। हेलो, अब देख तू, अब सीधा बेटा कमिश्नर को कॉल लगाता हूँ मैं। तुझे पता है मैं छोटे मोटे बंदों से बात नहीं करता। अब देख तू। अरे बाप रे। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? मैं तारी को भाई पीछो माता मगा लाडले मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। एक बार धोखा खा चुका हूँ, दोबारा नहीं खाऊंगा। पहचाना मुझे? टुम टुम